और अफजल भाई क्या कर रहे हो? एसएसडी लगा रहा हूँ भाई। अबे वीडियो वगैरह बना रहा। अरे यार थोड़ी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए ना, एसएसडी कैसे लगाते हैं। मैंने एसएसडी मेरे लैपटॉप में लगवाई थी, उस पर वीडियो बनाई थी। तो आज मेरा रूममेट अफजल एसएसडी लगा रहा है, तो इससे थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लेने की कोशिश करते हैं एसएसडी के बारे में। बीइंग एन इंजीनियर मैं खुद से लगाना चाहता हूँ। अफजल मैं देख रहा हूँ 2-3 दिन से एसएसडी के बारे में। दो दिन नहीं, एक दिन बोलो। अच्छा हाँ, एक दिन से मतलब पहले, अच्छा हाँ, और कुछ कर रहा होगा। तो एक दिन से लगातार ये एसएसडी के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन निकाल रहा है, तो हो सकता है आप में से किसी की हेल्प हो जाए। तो जितनी इन्फॉर्मेशन है अफजल भाई, आप पूरी हेल्प करना चाहेंगे वीडियो के माध्यम से? कर देंगे, कोई दिक्कत हाँ नहीं। हाँ, तो आप एक बार बताइए कौन सी एसएसडी है? ये है सैमसंग SSD 980 NVMe M.2 NVMe SSD। सो मेरा जो लैपटॉप है ये सपोर्ट करता है M.2 NVMe SSD। सो ये सबसे फास्टेस्ट SSD है। तो आपने यही एसएसडी क्यों ली? आप ये समझाइए Samsung। हमारे व्यूअर को, जो भी है सैमसंग की कौन सी एसएसडी है ये? सैमसंग M.2 NVMe। हाँ, ये मतलब जो भी आपका कॉम्प्लिकेटेड नाम, आपने यही एसएसडी क्यों ली? तो एक्चुअली SSD है ना, 3 प्रकार के होते हैं। देयर आर 3 टाइप्स ऑफ SSD। एक SATA SSD होती है, हाँ M.2 SATA हाँ, एंड M.2 NVMe। ये अलग है M.2। हाँ जी हाँ जी। तो M.2 NVMe सबसे फास्टेस्ट SSD है। हाँ हाँ और मैं जो स्टार्टिंग में बताया था SATA SSD हाँ एंड M.2 SATA, ये दोनों सिमिलर है, सेम है। बट इसमें बेसिक डिफरेंस ये है कि SATA SSD जो है हाँ वो आपकी ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव में लग जाएगी कैडी के हाँ थ्रू, या फिर आपको हार्ड डिस्क से रिप्लेस करना होगा। हार्ड डिस्क से रिप्ले मतलब साथ में नहीं लगता? जैसे नहीं होता क्या है कि जो पुराना लैपटॉप है, हाँ हाँ सपोज करिए, तो उसमें अलग से कोई स्लॉट नहीं होता SSD का। हाँ, जैसे मेरे लैपटॉप में भी ऐसे एसएसडी का स्लॉट नहीं था, तो जो सीडी ड्राइव जो थी उसकी जगह लगी है, वो सेम ही है। कैडी के थ्रू। तो बेसिक डिफरेंस यही है SATA में और M.2 SATA में। M.2 SATA के लिए एक स्पेशल स्लॉट होता है गिवन, हाँ और यही सेम होता है NVMe के साथ। एक एक्स्ट्रा स्लॉट होता है, हार्ड डिस्क का भी स्लॉट होता है, हाँ हाँ, ड्राइव का, और एक अलग से स्लॉट होता है slot होता है। वो आपको और वो पता था आपके लैपटॉप, हाँ लैपटॉप पे डिपेंड करता है। किसी लैपटॉप में M.2 SATA का स्लॉट है। अच्छा, तो आपको पता कैसे चला फिर आपके लैपटॉप में है? क्योंकि मेरे को कुछ नहीं पता मेरे लैपटॉप में क्या कौन सा स्लॉट है। देखिए, और एक जो नॉर्मल व्यूअर होता है उसको भी नहीं पता होता कि कौन सा स्लॉट है, तो उसमें थोड़ी अगर आप हेल्प कर सके तो। नॉर्मली लोग क्या करते हैं हाँ कि YouTube वीडियोस देखते हैं, हाँ हाँ और कई ऐसे ऐप्स है, जो एप्लीकेशन है, सॉफ्टवेयर है, जो आपको सजेस्ट करती है, वो आपको बता देगी कि आपके लैपटॉप अच्छा, में। जैसे सॉफ्टवेयर हो गया जो ये बता देगा कि आप में ये स्लॉट है नहीं, वो हाँ। बता देता है ऐसे हार्डवेयर का? देखिए, मैंने तो ट्राई किया ऐसे। हाँ। मैंने कई यूट्यूबर्स का देखा था, तो लगभग, सॉफ्टवेयर बता रखे थे। हाँ, तो मैंने लगभग 3-4 सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया। हाँ तो मैंने ये चीज़ नोटिस किया कि डिफरेंट सॉफ्टवेयर डिफरेंट डाटा बता रहे हैं। जैसे कुछ सॉफ्टवेयर मुझे बता रहा था कि आपके लैपटॉप में कोई स्लॉट ही नहीं है। अच्छा, स्लॉट ही बट मुझे ऐसा फील हुआ कि नहीं यार, मेरा लैपटॉप तो उतना पुराना है नहीं। ये पुराने लैपटॉप्स में होता तो स्लॉट अवेलेबल नहीं होता था। हाँ। बट मेरा लैपटॉप उतना इनको पुराना, अपने लैपटॉप पे भरोसा था मतलब। हाँ, तो बट फिर भी पता नहीं, फिर कुछ सॉफ्टवेयर शो कर रहे थे कि मेरा लैपटॉप M.2 SATA सपोर्ट करता है। हाँ बट फिर भी पता नहीं, दिल में तसल्ली नहीं हो रही थी। हाँ, तो फिर फाइनली मैंने अपना जुगाड़ निकाला। और हाँ, इससे लगे हुए थे खोलने को, तो इससे लैपटॉप खोल के आप यही देख रहे थे मतलब हाँ, स्लॉट है? तो ये तो मैंने 2 दिन पहले खोल के चेक किया था। हाँ हाँ चेक कर लिया, तो जब मैंने ओपन किया तो मैं बिल्कुल शॉक हो गया कि जो मैंने सॉफ्टवेयर में देखा था, सॉफ्टवेयर मतलब किसी में वो नहीं था कि किसी में NVMe का शो नहीं कर रहा था। बट मेरा लैपटॉप सपोर्ट करता है NVMe। इसमें अलग से स्लॉट दे रखा था? जी। अच्छा, तो और आप, बिल्कुल साफ साफ लिखा भी था NVMe। तो इससे लेसन ये कि किसी सॉफ्टवेयर पे भरोसा ना करें, आप खुद एक बार फिजिकल खोल- वेरिफिकेशन करना जरूरी हाँ, है। खुद खोल के देखें कि स्लॉट है या फिर नहीं। सॉफ्टवेयर गलत इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। या फिर आप कस्टमर केयर से कॉल करके भी कंफर्म कर सकते हैं कौन सा लैपटॉप है, उस मॉडल हाँ। में है या नहीं, या फिर ऑनलाइन इंफॉर्मेशन मिल जाएगी ऑनलाइन शायद, अगर मॉडल के बारे में आप सर्च करें हाँ, तो। अच्छे से अगर मॉडल के साथ आप कंफर्म है तो सही है, नहीं तो आप फिजिकल वेरिफिकेशन कर लीजिए, वो उससे बेटर कुछ नहीं है। तो एसएसडी अगर आप दिखाएं कैसा है? वो एक्चुअली अभी तक मैंने अनबॉक्स भी नहीं किया तो अभी मैं अच्छा, unbox अभी करता हूँ। हमारे सामने एक्सक्लूसिव अनबॉक्सिंग होने वाली है एसएसडी की। सो दिस इज माय अनबॉक्सिंग नाइफ।
So this is Samsung NVMe SSD 500 GB। अगर आपको यही SSD लेनी है तो पहला लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप जाके ले सकते हैं। तो अब अफजल भाई लैपटॉप का ऑपरेशन करने वाले हैं, तो देखते हैं। तो अब मैं ज़्यादा कुछ नहीं, पर इसे लगाने वाला हूँ। मैंने इसे ऑलरेडी अनस्क्रू कर दिया है। तो ये तो मेरा ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव है, इसे मैं हटा देता हूँ। और ये मैंने अनस्क्रू करके इसे खोल दिया था, तो ये इजीली ओपन हो गया है। बट फर्स्ट टाइम जब मैं खोल रहा था तो काफ़ी प्रॉब्लम हुई थी। ये एक्चुअली रैम है, ये रैम है और ये अनदर स्लॉट है, ये दूसरा स्लॉट है रैम। ये अच्छा रैम का स्लॉट। अब मतलब चाहूँ तो मैं एक ऐड भी कर सकता हूँ। ये 8 GB का रैम है, 8 GB रैम है। मैं एक और 8 GB लगा सकता हूँ, 16 GB लगा सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। ये स्लॉट का है जिसकी आप बात कर रहे हो? SSD ये है SSD की स्लॉट। तो अब कैसे पता चलेगा कि ये NVMe है कि नहीं? ये तो मेरा लिखा था यहाँ पे, बट अगर जिसका नहीं लिखा है तो उसे बेसिकली क्या करना है ना, थोड़ा नीचे यहाँ पे वो देख सकता है कि ये कई सारा पिन है एक साथ और ये 3-4 पिन एक साथ है। यहाँ से अगर दिख रहा हो तो ये अंदर वाले कई पिन एक साथ है और 3-4 पिन एक साथ है। बट M.2 SATA में अलग होता है, उसमें 2 अलग होता है, बीच में अलग होता है। फर्स्ट टाइप का मैंने बताया था SATA SSD, तो वो इसी से रिप्लेस होता है। इससे एक रिप्लेस हो सकता है और एक इसके साथ रिप्लेस हो सकता है। जिसके लैपटॉप में ये मेरे वाले में इसके साथ यहाँ पर वो दूसरा लगा है ना, तुम्हारे लैपटॉप में ये लगा है। हाँ। इसके जगह तुम्हारा ये लग गया है, SATA SSD लग गया है। हाँ। और तुम्हारे में ये स्लॉट नहीं गिवन होगा। हाँ, मेरे में NVMe की स्लॉट है, किसी में SATA के स्लॉट भी हो सकता है, M.2 SATA का। तो अब इसे लगा देते हैं सिंपली। और सबसे पहले तो यहाँ एक स्क्रू है, इसे हटाना पड़ेगा। ये काफ़ी छोटा स्क्रू है और पैसे देने की ज़रूरत नहीं है इसके। ना, बिल्कुल नहीं। लग गया। तो ये लग चुकी है और बस अब स्क्रू लगाना है। इसके बाद आपके पास 2 ऑप्शन है, या तो आप विंडोज़ क्लोन कर लो, ये जो पहले से आपकी विंडोज़ इंस्टॉल है, या फिर दोबारा से विंडो इंस्टॉल करो जो नई SSD है उसमें। तो ज़्यादा जो मैं रिकमेंड करूँगा आपको वो है कि आप दोबारा से विंडो इंस्टॉल करो, ताकि आपको 100% एफिशिएंसी मिल सके।